दोस्तों आज मेरे पास एक मोबाइल है सैमसंग का A20। मैं इसके बारे में कुछ आपको बताता हूँ। इसकी ना आवाज़ नहीं आ रही है और जो रिंगर होती है ना साउंड की आवाज़ इसमें बिल्कुल नहीं आ रही है। मैं एक मिनट चेक करके बताता हूँ। देखिए फिर मैं उसे ठीक करना बताऊँ। आप घर पर ही इजी तरीके से कर सकते हैं। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी भी शॉप पर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरा जितना मानना है इसमें जो प्रॉब्लम है वो देखिए ऐसी होती है, कोई आवाज़ है ही नहीं इसके अंदर, कुछ भी नहीं आ रहा है और कॉलिंग में भी घंटी की आवाज़ नहीं आ रही। अभी वैसे घंटी बज रही है इसमें, देखो फ़ोन आ रखा किसी का, तो कस्टमर बाहर है, फ़ोन आया हुआ और घंटी नहीं बज रही है इसमें। ठीक है, साइलेंट पे भी नहीं है। आवाज़ भी दिखा देता हूँ, आवाज़ भी इसकी फुल है आवाज़। ठीक है दोस्तों, ऐसे कम होती है, ऐसे फुल होती है, फुल है आवाज़ फ़िलहाल। अब इसकी आवाज़ लानी कैसे है देखो मैं आपको बताता हूँ। पहले तो इसका बैक कवर खोलना है। बैक कवर खोलना थोड़ा सा टफ है मगर आप खोल लेंगे, इतना मुझे भरोसा आप पे। एक कार्ड टाइप की पन्नी ले लीजिए कोई, इसके अंदर डालने बस। ये ज़्यादा अंदर इसलिए नहीं डालना चाहिए स्टिकर, क्योंकि यहाँ ये पत्ते होते हैं। एक चार्जिंग का पत्ता होता है और एक होता है डिस्प्ले का। चलिए ठीक है, मैं अब आपको ये बताता हूँ। देखो इसमें आवाज़ लेके आते हैं इसकी, जिसकी आवाज़ आई। सिम निकाल देंगे पहले, उसके बाद ये बैक पैनल हमें उठाना है। एक मिनट, इसका ये सेंसर का पत्ता है, ये हटा लीजिए आप। सेंसर इसका निकाल लीजिए, ऐसे निकल जाएगा। ठीक है, अब इसमें यहाँ पर नाखून की मदद से इसको खोल लेंगे, बड़े आराम से खुल जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बाकी हमें कोई और मशीन चेंज कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ। देखो क्या बात है, ये रिंगर है इसका, ठीक है, ये स्पीकर है और इसका स्पीकर 100% ठीक है। बताऊँ कैसे? देखिए, अब देखिए इसका ये पत्ता हटा हुआ है यहाँ से, समझ में आया दोस्तों? ये पत्ता हटा हुआ था बस, ये फ़ोन गिर गया होगा इनके हाथ से, कस्टमर के हाथ से। कस्टमर बता रहे थे कुछ दिन पहले इनसे हल्का सा गिरा था। 2200। हाँ, अब देखिए इसमें मैं क्या करूँगा। देखा दोस्तों आपने, ये इस तरीके से ये इसका पत्ता अगर हट जाएगा ना, तो ये पत्ता सप्लाई दे रहा है हमारे नीचे वाले बोर्ड को। ठीक है, नीचे वाले बोर्ड में क्या क्या कनेक्ट है, ये स्पीकर यहाँ कनेक्ट होता है, ये वाला, ये जो रिंगर है ना, इसकी आवाज़ यहाँ से कनेक्ट होती है। ये दो टिप्स जो इसके दिख रहे हैं येलो येलो से गोल्डन कलर के, ये वो यहाँ इन दोनों पे टच होते हैं, तो रिंगर की आवाज़ आती है। अब जब इस बोर्ड में ही सप्लाई नहीं मिलेगी हमारी, यहाँ से सप्लाई कट गई है, तो फिर आवाज़ कहाँ से आएगी, है ना? चलिए, ये सॉल्यूशन मिल गया आपको। अब इसको देखते हैं, ये कुछ ज़्यादा टाइट करने की ज़रूरत है। ये डिस्प्ले चेंज कराई थी पहले इन्होंने, देखो ये पत्ते वत्ते सब ढीले कर रखे हैं यार। ऐसे ऐसे काम करते हैं ना, फिर थोड़ा सा दिमाग सा ख़राब होता है। देख के लोग बाग पता नहीं क्या जानबूझ के ऐसे काम करते हैं। डिस्प्ले लगाई थी उसी टाइम इसकी पेस्टिंग करनी चाहिए थी इसके पत्ते की। अब देखिए इसको हम, ये हमने टाइट कर दिया है। ठीक है दोस्तों, बस ये कनेक्ट करना था। इसके बाद हम स्क्रू, जब यहाँ स्क्रू लगेंगे तो ये पत्ते को दबा देगा। हमने पूरा दबा दिया वैसे इसको, मगर ये सपोर्ट करके रखेगा। इसमें नट हम ज़रूर कसेंगे। अच्छा, अब बस और कुछ नहीं करना दोस्तों, अभी देखना, मैं अभी आपको आवाज़ सुनाऊंगा। और अगर आवाज़ आ जाए तो अपने भाई के चैनल को ज़रूर याद से सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक भी करना दोस्तों, और कमेंट करके बताना दोस्तों आपके फ़ोन में कुछ ऐसी प्रॉब्लम आई है तो। और इसको आप ऐसे बंद कर दीजिए। बहुत आसान होता है यार, कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। दुकान वाले इस चीज़ के भैया पैसे तो देखो वो लेंगे, अगर आपको नॉलेज नहीं है ना ये इतनी, तो मैं चाहता हूँ आपको बस नॉलेज हो जाए कि आप कहीं भी धोखा ना खाओ। अगर आपके पास टूल्स ना भी होंगे ना, तो भी आप बोल दोगे कि भाई इसका पत्ता हट गया है, आप पत्ता लगा दो, तो वो आपको पत्ता लगा कर दे देगा। क्योंकि वो आगे कुछ बोल ही नहीं पाएगा कि इसमें
ये प्रॉब्लम है, वो आपको मैनिपुलेट कर ही नहीं पाएगा वो, जब आप पहले ही बोल दोगे तो। ठीक है दोस्तों, आ गई आवाज़। ठीक है, ठीक है, तो इस तरीके से आप अपना काम कर लीजिए। मिलता हूँ फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दीजिए। गुड बाय।